जानकारी हर लड़की को होनी चाहिए। ट्रेन में अकेले यात्रा करती हैं और पूरे बहुत देश सारे में हर मनचले लड़की को होनी लड़के चाहिए, उनको हर छेड़ने की महिला को कोशिश होनी करते चाहिए। हैं या उनके साथ टॉर्चर करने की कोशिश करते हैं या बदतमीजी करने की कोशिश करते हैं। तो महिलाओं को एक बात देखिए, हमेशा अपने माइंड में रखनी चाहिए कि रेलवे ये का है एक हमारे देश हेल्पलाइन का नंबर है जो सिर्फ महिलाओं के लिए जारी किया गया है 182। आपको कुछ नहीं करना है, इस नंबर पर कॉल करके सिर्फ आपको अपना ट्रेन नंबर और बोगी नंबर बताना है। अगले बिल्कुल स्टेशन से सही पहले आपके पास आरपीएफ वाले या जीआरपी वाले या पुलिस वाले आएंगे और आपकी मदद करेंगे। और सबसे बड़ी बात, जैसे ही आप कॉल करेंगे तो आपके नंबर पर तुरंत कंफर्मेशन मैसेज आएगा कि आपकी शिकायत प्राप्त हुई है और आपकी समस्या का समाधान किया जा रहा है। यह जानकारी आपको पता होनी चाहिए ताकि किसी भी महिला के साथ किसी भी ट्रेन में पूरे भारत में कहीं पर भी हर महिला को होनी चाहिए टॉर्चर ना कर पाए और देश ना ही में। महिला को किसी अत्याचार का शिकार नंबर होना पड़े।